दोस्तों कैसे हैं आप लोगों का स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि अगर आपके मोबाइल पर साउंड जो है बिल्कुल कम आती है या साउंड इतनी आती है जिससे कि आपको परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो फिर दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। आपके मोबाइल के जो साउंड है वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी दरखास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपने मोबाइल पर सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। तो देखिए ये है मेरा MI मोबाइल। इस मोबाइल के सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ आना पड़ेगा। मैं आपको दिखाता चलूँ। यहाँ पर देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा हुआ है, यहाँ पर बेसिकली क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जितने ऑप्शन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, अगर ये सारे ऑप्शन जो है लो हैं तो इसको ऊपर की तरफ कर दीजिएगा, इसको जो है हाई कर दीजिएगा और यह इसको भी हाई कर दीजिएगा। उसके बाद क्या करना पड़ेगा, ये देखिए ये भी हाई कर दीजिएगा। उसके बाद क्या करना पड़ेगा, देखिए दोस्तों यहाँ बीच में से कट कर दीजिएगा। यहाँ पर कट करने के बाद फिर जो है सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा मैं आपको दिखाता चलूँ, अबाउट फ़ोन लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए सबसे पहले नंबर पर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे MI UI वर्जन लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर जो है अगर कोई अपडेट आया होगा तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा, चेक फॉर अपडेट्स, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर कोई अपडेट आ चुका है या आया है तो फिर आपको जो है यहाँ पर अपना मोबाइल को अपडेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरह अगर आप अपने मोबाइल में कर लेते हैं तो आपके मोबाइल की जो साउंड प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।